एक छोटा सा लड़का बतखों से बेहद प्यार करता था, लेकिन उसके पास उन्हें खरीदने के पैसे नहीं थे। वो हर रोज बस दुकान जाकर उन्हें छूता और फिर खाली हाथ लौट आता। लेकिन उस दिन दुकान में सिर्फ एक आखिरी अंडा बचा था। दुकानदार ने उसे बेकार समझा और कूड़े में फेंक दिया। ये देखकर लड़का हैरान रह गया। उसने धीरे से जाकर उस कचरे के बैग से अंडा निकाल लिया। अंडा अब भी गर्म था, तो उसने उसे बड़े प्यार से अपनी जेब में रखा और अपने पापा के साथ घर लौट आया। घर पहुंचते ही वो अपने कमरे में गया, एक टोकरी निकाली, उसमें कागज बिछाए और एक छोटा सा इंक्यूबेटर बना डाला। फिर उसने पास ही रखा लैंप जलाया और अंडे को ऐसे देखने लगा मानो कोई नन्ही जिंदगी उसके सामने पल रही हो। उसने अंडे पर हल्का पानी छिड़का और इंतजार करने लगा। कई घंटे बीत गए, कोई हलचल नहीं। 2 दिन गुजर गए, लेकिन अब भी कुछ नहीं हुआ। कैंपिंग ट्रिप से पहले उसने एक बार फिर अंडे को पानी में भिगोया और निकल गया, लेकिन उसके जाते ही अंडा थोड़ा सा हिला, पर तब तक वो जा चुका था। अगले दिन जब कमरे में धूप फैली तो वो शांत अंडा आखिरकार फूट गया। अंदर से एक नन्ही सी चोंच बार बार खोल को तोड़ने की कोशिश करने लगी। दिन और रात की मेहनत के बाद आखिर एक पीला सा प्यारा बतख बाहर निकल आया और वहीं से शुरू हुई उसकी पहली छोटी सी एडवेंचर। वो धीरे धीरे कंप्यूटर पर चढ़ा, फिर नीचे रखे हेलमेट पर छलांग लगाई, जमीन पर फैले कपड़ों पर फिसला और सीधे लड़के के स्वेटर के अंदर जा छुपा। अंदर गर्मी थी और वो बतख वहीं चैन से सो गया। लेकिन तभी एक हादसा हो गया। लड़के के पापा ने वो कपड़े उठाए और एक टोकरी में भरने लगे। जब बतख बाहर निकलने की कोशिश करता, तब तक उसके ऊपर एक और कपड़ा गिर चुका था। पापा ने वो टोकरी उठाई और वॉशिंग मशीन की ओर बढ़े। क्या यही उसका अंत होने वाला था? किस्मत से बतख किसी तरह उस टोकरी से बाहर निकल आया। उसी पल लड़का भी घर लौट आया। उसने देखा कि अंडा फूटा हुआ है और समझ गया कि बतख पैदा हो चुका है। वो तुरंत उसे ढूंढने भागा, वॉशिंग मशीन तक पहुंचा और कपड़ों को पलट पलट कर देखने लगा। लेकिन बतख तो उससे थोड़ा ही पहले निकलकर खिड़की के पास पहुंच चुका था। ये पहली बार था जब वो बाहर की दुनिया देख रहा था। फिर लड़के की नजर उस पर पड़ी और उसने उसे गोद में उठा लिया, जैसे उसकी दुनिया ही पूरी हो गई हो। और उस पल दोनों को एहसास हुआ कि अब ये साथ कभी नहीं छूटेगा।